अगर आपको बहुत खांसी हो रही है और दवाई लेने के बाद भी आपको अच्छा फील नहीं हो रहा है तो आपको लेना है 1 चम्मच हनी और उसमें डालना है थोड़ा ब्लैक पेपर एंड थोड़ा सा पिंक सॉल्ट और उसको थोड़ा गुनगुना करने के बाद रात को सोने से पहले ये 1 स्पून ले लेना है और आपको सुबह जब आप उठते हो तो आपको बहुत आराम लगेगा। आप प्लीज़ ट्राई करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। थैंक यू।